एक और बच्चे की जान। देखिए, बेहद ही दुखद खबर है। लगातार विस्तार न्यूज बच्चों की जान बचाने की मुहिम भी चला रहा है, लेकिन इस बीच फिर एक दुखद खबर आई है कि नागपुर में इलाज के दौरान एक और बच्चे ने दम तोड़ दिया है। जहरीली कफ सिरप से एक और बच्चे की जान चली गई। सिरप से अब तक 23 बच्चों की मौत हो चुकी है। नागपुर में अभी भी 3 बच्चों की हालत गंभीर बताई जा रही है। मृत बच्चे का पोस्टमार्टम किया जा रहा है। इस वक्त की आपको बड़ी जानकारी दे रहे हैं और ये दुखद खबर है, झकझोर कर रख देने वाली खबर है, कई तरह के सवाल खड़े कर देने वाली खबर है। फिर एक बार एक बच्चे की जान मध्य प्रदेश में चली गई है जहरीली कफ सिरप से। और देखिए, ज्यादा जानकारी के साथ छिंदवाड़ा से मुकेश मेरे सहयोगी लाइव जुड़ चुके हैं और जिस कंपनी से सिरप बनकर तैयार हो रहा था उसी जगह पर तमिलनाडु में मौजूद है नितेश गर्ग मेरे सहयोगी। पहले मुकेश का रुख कर लेते हैं। मुकेश, क्या अपडेट मिल पा रहा है, क्या जानकारी मिल पा रही है? लगातार बच्चों की मौत का आंकड़ा बढ़ रहा है मुकेश, और ये चिंता का विषय बनता जा रहा है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि मौतों का आंकड़ा बढ़ते जा रहा है। अब तक 23 मौतें हो चुकी है। मासूम बच्चों ने कोल्ड ड्रिंक कप पीने से अपनी जान गंवाई है और कहीं ना कहीं यह बड़ी दुखद घटना है, क्योंकि अभी भी 3 बच्चे नागपुर में उपचार करा रहे हैं जिनकी किडनी फेल होनी बताई जा रही है। उनका उपचार नागपुर में हो रहा है, लेकिन अब तक की 23 मौतें हो चुकी है और अभी भी आंकड़ा बढ़ने की संभावना है। कहीं ना कहीं ये बड़ी दुखद घटना है, क्योंकि कोल्ड ड्रिंक का सिरप उनके लिए जहर बन गया। उनके माता पिता ने उनको दवाई देकर पिलाई थी, लेकिन कहीं उनके लिए वो जहर बन गया। ये बड़ी दुखद घटना हुई है छिंदवाड़ा जिले में। छिंदवाड़ा जिले के सबसे ज्यादा बच्चे जो प्रभावित हुए हैं, प्रांतीय ब्लॉक के बच्चे प्रभावित हुए हैं। वहां पर डॉक्टर प्रवीण सोनी जो शिशु रोग के विशेषज्ञ है, उसके पास बच्चे माता पिता बच्चों को लेके गए और कोल्ड ड्रिंक सिरप लिया और उसके बाद इन बच्चों की हालत बिगड़ती गई। उल्टी दस्त होता है, उसके बाद कहीं ना कहीं बच्चे गंभीर होते हैं, किडनी फेल होने बताया जा रहा है। जी रसिका। ठीक है मुकेश, मैं लौटूंगी आपके पास। नितेश का रुख कर लेते हैं। नितेश, वहां से क्या जानकारी ताजा मिल पा रही है? बिल्कुल, देखिए रसिका, इस वक्त हम मेट्रोपॉलिटन कोर्ट चेन्नई में हैं और यहीं पर जो आरोपी है जी रंगनाथन, इसको लाया गया है और ये तस्वीर दुर्गेश मेरे सहयोगी दिखा रहे हैं। जी रंगनाथन को अंदर कोर्ट में पेश किया गया था, कोर्ट नंबर 17 में। जज के सामने दिन भर जो है मशक्क़त की गई। एफआईआर की जो है ट्रांसलेशन की चीज़ें थी, जो समस्याएं थी, वो सब कुछ जो है रिजॉल्व किया गया, क्योंकि मध्य प्रदेश में जो छिंदवाड़ा में एफआईआर हुई थी वो हिंदी में थी। जज ने तमाम चीज़ों को समझा और जो हमारी जानकारी है उसके मुताबिक कुछ ही देर में जो है ट्रांजिट रिमांड स्वीकृत करते हुए जो है जी रंगनाथन को सुपुर्द कर दिया जाएगा मध्य प्रदेश स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम, मध्य प्रदेश पुलिस के हवाले। और बिल्कुल यहाँ पर देखिए भारी सुरक्षा लगाई गई है, डिप्लॉयड की गई है, अंदर जाने की मनाही है, पुलिस तैनात है, आप देख सकते हैं। और थोड़ी ही देर के इंतज़ार के बाद जो है उस कंपनी के मालिक को 23 बच्चों की जान गई है। ये कोई मजाक नहीं है और 23 बच्चों की जान वहाँ पर जाती रही। बच्चे किलप किलप कर तड़प कर मरते रहे और ये व्यक्ति जो है अपनी गतिविधियों को चालू रखते हुए जो है कंपनी चलाता रहा। खुद से कोई जिम्मेदारी नहीं बनी कि सामने आकर जिम्मेदारी जो है ले। फरार पाया गया, घर में ताला लटका पाया गया, तब जाकर जो है एसआईटी की टीम ने यहाँ पर ढूंढा। कुछ और लोगों से भी पूछताछ की गई है। रसिका, कुछ और जो अपडेट्स है तब तक मैं बता देता हूँ आपको। जो 2 लोगों को तमिलनाडु सरकार के द्वारा, जो 2 अधिकारी हैं ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट के, उनको जो है निलंबित कर दिया गया है। ये बहुत बड़ा अपडेट हुआ है आज पूरे दिन में। विस्तार न्यूज़ ने लगातार प्रमुखता से मुद्दा उठाया था और ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट की जवाबदेही तय करने की कोशिश की थी। इसके साथ ही जो है रसिका, एक और अपडेट मिली है कि कंपनी मैनेजर जयरामन और कंपनी केमिस्ट के मगेश्वरी से भी पूछताछ की गई है और हो सकता है कि आने वाले समय में कुछ और लोगों की गिरफ्तारी हमें देखने को मिले मामले को लेकर। तो इस तरीके से ये सारी हैपनिंग रही, लेकिन सभी की निगाहें पूरे चेन्नई में इस वक्त, तमाम मीडिया, सभी के कैमराज ये टिके हैं रसिका। और अभी संभवतः ये दूसरी गाड़ी है और हमारी भी निगाहें टिकी हुई हैं इस खबर को। मध्य प्रदेश का एक आम नागरिक, जन जो है देखना चाहता है। इस खबर को हर कोई सुनना चाहता है, क्योंकि जिस व्यक्ति के फैक्ट्री से निकले जहरीले सिरप से लोगों की जान गई है, वो कौन है? वो मध्य प्रदेश आ रहा है। जवाबदेही उसकी तय की जाएगी, इस बात का सभी को इंतजार है। ये खबर
घर घर तक जो है विस्तार न्यूज़ के जरिए लोगों तक पहुंचनी ज़रूरी है ये खबर, क्योंकि अब जी रंगनाथन को थोड़ी ही देर बाद रस्सी का निकाला जाएगा। बहरहाल ये ताज़ा अपडेट है और कहीं ना कहीं ये जो है बहुत ही दुखद है कि लगातार मौतों का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है, ये चिंताजनक है। और इस संदर्भ में जो है SR 13 की अगर बात की जाए उसको लेकर क्वेश्चन पूछे गए हैं, बहुत सारी पूछताछ की गई है, बहुत सारी चीज़ें कलेक्ट करने की मध्य प्रदेश पुलिस ने कोशिश की है, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम ने। और आने वाले समय में कई अहम खुलासे भी हो सकते हैं। आप लगातार इस खबर पर अपडेट देते रहिएगा नितेश। जैसे SIT की टीम जी रंगनाथन को लेकर बाहर पहुंचेगी, हम तुरंत आपके पास लौटेंगे। हमारे साथ लगातार बने रहिएगा। फिलहाल के लिए बहुत शुक्रिया नितेश आपका। देखिए, मासूमों की मौत के गुनाहगार को पकड़ लिया गया है। मध्य प्रदेश के SIT ने सिरप बनाने वाली फैक्ट्री के मालिक को गिरफ्तार कर लिया है। तस्वीर आपको दिखा देते हैं, आपको साफ समझ में आएगा। वीडियो में दिख रहे शख्स का नाम डॉक्टर जी रंगनाथन है, जिसे SIT ने खाक छानने के बाद गिरफ्तार किया। ये जी रंगनाथन श्री सन फार्मा का मालिक है। वहीं श्री सन फार्मा जहां कोल्ड ड्रिप सिरप बनकर तैयार होता था, कोल्ड ड्रिप सिरप ने ही मध्य प्रदेश में कई मासूमों की जान ली है। लेकिन मध्य प्रदेश सरकार के सख्त एक्शन के बाद अब फैक्ट्री का मालिक SIT के शिकंजे में है, जिसे आज कोर्ट में रंगनाथन की गिरफ्तारी पर क्या कह रहे हैं अधिकारी, वो भी सुन लीजिए। जो SIT जो यहाँ से गई थी छिंदवाड़ा से, उसके द्वारा जो श्रीशान फार्मास्यूटिकल्स के जो मालिक हैं रंगराजन, उनको जो है लेट नाइट उनको जो है राउंड अप किया गया और उनकी अरेस्टिंग की गई है। जो प्रक्रिया है उसके आगे के उनका मेडिकल और बाकी की जो कार्रवाई है वो चेन्नई से करके उनको फिर यहाँ लाया जाएगा।